Good morning, dear friends. Once again, welcome in the online learning. I know that due to lockdown, once again we are meeting online. But don't worry, कोणी घाबरून जायची गरज नाही आहे किंवा आता कसं होणार काय होणार. वी ऑल आर देअर टू टेक केअर ऑफ युअर स्टडीज. तुमच्या स्टडीमध्ये कुठल्याही प्रकारचा तुम्ही थांबणार नाही आहे याची आम्ही काळजी घेणार. सो डोंट वरी. नाव अबाउट युअर सिलेबस. नाव जस्ट नाव यू हॅव रिटन द एक्झाम फॉर युअर 11th. ऑल द मेजर टेस्ट आर ओवर अँड नाव वी आर परसविंग फॉर अवर क्लास 12. Now before starting for class 12, first topic actually it is electrostatic. But before that there is one more topic from 11 that we have kept at last. That is your gravitation. So why we have kept that at back? Because gravitation, once you will study, it is same as that of electrostatic. Only the subunits are different. This comes from different unit and electrostatics comes from different unit. But the scenario is same. So, in order to understand electrostatic very well, if first we will start with gravitation, that will be much beneficial for you. Are you getting my point? So, without wasting time, let us start with the topic gravitation. And after completing the gravitation, we will continue with the electrostatic, and then I will be giving you all what are the topics, what will be the important questions to keep in mind and all. So this topic, as you are knowing that you are learning from online, so keep in mind, any person, any student, I can call and I can ask for the notes. So what you have to do, whatever is the lecture is going on, you have to listen it carefully. You may pause it in between, you may note down. I will give you some time, some pauses in between, so there you can pause your this lecture and note down whatever is the board. So let it be, there is no problem. Keep with you one 400 pages notebook. Already prior I have told you to keep that notebook with you, and continue with your notes. I'll be checking your notes in between. I will tell you to send the snaps of your notebook, and that's very important for you people. So please keep in mind, our notes are very important. Once you complete your notes, you'll be able to revise your data. So without wasting time, I will start. Now first of all, gravitation. Up till now हमें ये पता है कि ग्रेविटेशन मतलब वो सब अर्थ का वगैरह ग्रेविटी होता है, उतना ही है. ऐसा नहीं है. ग्रेविटेशन एक बेटा ग्रेविटेशन सॉरी फॉर दिस ग्रेविटेशन एक ऐसा कंसेप्ट है जिसमें वी विल स्टडी मैसिव बॉडीज. सो ग्रेविटेशन कम्स अप विद मैसिव बॉडीज. मैसिव बॉडीज मतलब क्या? मैसिव बॉडीज मतलब हेवी मासेस. नाउ यू विल आस्क मी सर व्हाट आर हेवी मासेस. हाँ, अपने हाथ में, अभी मेरे हाथ में ये पेन है. आई डू हैव अ डस्टर. दीज आर लाइटर मासेस. मैं हूँ, ये बिल्डिंग है, बिल्डिंग भी लाइटर है अगर हम आगे आगे जाएंगे. तो हेवी मासेस क्या है? सो द हेवी मास, द कंसेप्ट ऑफ हेवी मास मतलब the planets, big planets are there. What happens? Once you will try to understand the interaction between them, abhi ye kya ho raha hai iske beech mein? Actually ho raha hai, it is going on, but we are not able to get that because nothing is shown directly. Dikhne ke liye to kuch nahi ho raha hai, lekin ho raha hai. This is the way. So gravitation deals with heavy masses. ये आपको याद रखना है. तो ये जो है, तो आपको मालूम है न्यूटन ने पहले उसका डिस्कवरी किया, वो एप्पल गिर गया था, एप्पल था, मैंगो था, क्या मालूम है.
okay, whatever it is there. So Newton discovered the concept, and Newton thoroughly studied on that concept and gave the law of gravitation. So first of all, first point in our topic will be Newton's law of gravitation. So I will suggest you, once I am writing that, in between you may also continue by pausing the video. So first of all, let's start with Newton's law of gravitation. So then what is the statement for the Newton's law of gravitation? What is the statement for Newton's law of gravitation? So listen carefully. First of all, I will try to make you recall. Every particle, but लेकिन यहाँ पे हम massive body बोल रहे हैं, तो every body ऐसा हम करें, क्यों every particle, दोनों भी कर सकते, तो मैं अभी regularly as a particle treat करूँगा, लेकिन particle के बीच में दिखता नहीं है, bodies जो massive bodies, उसके बीच में ये दिखता है, तो करने के लिए, लिखने के लिए, statement के लिए हम particle बोल सकते हैं, क्योंकि वे particle के लिए भी applicable है, लेकिन वो क्यों नहीं होता है, क्योंकि दिखता क्यों नहीं है, वो बाद में स्टडी करें. तो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस स्टडी द लॉ. द स्टेटमेंट इज एवरी पार्टिकल अट्रैक्ट्स एवरी अदर पार्टिकल इन अ यूनिवर्स. एवरी पार्टिकल अट्रैक्ट एवरी अदर पार्टिकल. सबके बीच में अट्रैक्शन है, मतलब ये पेन है, ये मेरे को अट्रैक्ट कर रहा है, मैं पेन को अट्रैक्ट कर रहा हूँ, लेकिन वो दिख नहीं रहा है, क्योंकि कोई अदर और भी फोर्स है जो हम दोनों को भी अट्रैक्ट कर रहा है, और वो बहुत बड़ा फोर्स है, तो उसके कंपैरिजन में ये फोर्स एकदम छोटा हो, तो इसलिए इसका स्टडी हम नहीं करते मैसिव बॉडीज का, जस्ट लाइक अर्थ है, मून है, सैटर्न है, जो कोई है, जुपिटर है, इन सब के बीच में ये ग्रेविटेशन का फोर्स आता है. तो एवरी पार्टिकल इन यूनिवर्स अट्रैक्ट्स एवरी अदर पार्टिकल विद अ फोर्स. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी कंप्लीट. एवरी पार्टिकल इन यूनिवर्स अट्रैक्ट्स एवरी अदर पार्टिकल. Every particle in universe attracts every other particle with a force, which is. तो मतलब अपने को समझ में आया कि किसी भी दो पार्टिकल के बीच में अट्रैक्शन का फोर्स आएगा. There will be the force of attraction between any two particles. So we have to find what is that force. So every particle universe attracts every other particle with a force which is directly proportional, to the product of the masses. So, जो दो mass है, वो दो मास का अगर मैंने प्रोडक्ट लिया, तो ये जो फोर्स है ये उससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा. मैं मतलब अगर मास मैंने बढ़ाया, जितना जितना मास बढ़ाते जाऊंगा उतना वो फोर्स ज़्यादा होते जाएगा, और जितना मास घटाते जाऊंगा तो उतना फोर्स वो कम होते जाएगा. तो एवरी पार्टिकल इन यूनिवर्स अट्रैक्ट्स एवरी अदर पार्टिकल विद अ फोर्स व्हिच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ द मासेस एंड inversely proportional to the square of the distance between them. This is the Newton's law of gravitation. Every particle in the universe attracts every other particle with a force which is directly proportional to the product of two masses and inversely proportional to the square of the distance between them. So, मैं क्या करता हूँ यहाँ?
यहाँ पे मैं दो मास लेता हूँ, इसको बोलता हूँ एम वन और इसको बोलता हूँ एम टू, इसको बोलता हूँ आर। तो एम वन इज मास वन, एम टू इज मास टू। लेट मी चेक वेदर इट इज ओके विजिबल। एम वन मास वन है, एम टू मास टू है, आर इज द डिस्टेंस बिटवीन देम। तो यहाँ पे दिखाने के लिए लॉ क्या कहता है, फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ द मासेस। तो मेरा फोर्स कैसे बन जाएगा, एफ इज प्रोपोर्शनल टू एम वन एम टू। एफ क्या हो जाएगा अपना, प्रोपोर्शनल टू प्रोडक्ट ऑफ मासेस। एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल, एफ इज प्रोपोर्शनल टू वन बाय आर स्क्वायर। तो पहले एफ अपना क्या बन गया, एफ इज प्रोपोर्शनल टू एम वन एम टू, और दूसरा बन जाएगा एफ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर, मतलब एफ इज प्रोपोर्शनल टू वन बाय आर स्क्वायर। तो इसको अगर मैंने कंबाइन किया, कंबाइन करने के बाद मैंने क्या लिख सकता हूं, एफ इज प्रोपोर्शनल टू एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वायर। एफ इज प्रोपोर्शनल टू एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वायर। तो मैं प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाना पड़ेगा, तो हमें कुछ कॉन्स्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी लेना पड़ेगा इन ऑर्डर टू जस्ट स्किप दिस प्रोपोर्शनलिटी साइन। वी हैव टू टेक द कॉन्स्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी। आई नो दैट हियर इट इज वाइट। वन मिनट अंकल, अंकल काका जरा इतने वाइट है इकड़ा थोड़ा, जस्ट वेट। टुडे इज द फर्स्ट डे ना, सो अरेंजमेंट आर डन मैन्युअली। हे इकड़ इथे इथे कुठलं तरी इथे पांढरं थांब ना, बस इट्स ओके, इट्स ओके, इट्स ओके, वी विल ॲडजस्ट दॅट ओके। हां तिकडचं तिकडचं का मागचं मागचं करतो, हां बस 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 ओके। सो एफ इज प्रोपोर्शनल टू एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वेअर। सो एफ विल बी इक्वल टू, नाउ वी विल ऐड द कॉन्स्टेंट माइनस जी। ये माइनस है क्यों है, बिकॉज फोर्स इज अट्रैक्टिव। वंस द फोर्स इज अट्रैक्टिव यू विल कीप द माइनस साइन। G minus G M1 M2 upon R square. So this is the Newton's law of gravitation, the formula for Newton's law of gravitation. F is equal to minus G M1 M2 upon R square. So yahan pe agar M1 hai, M2 hai, then I can say that M2 will attract M1, M2 will attract M1 with a force F is equal to minus G M1 M2 upon R square. The same time M1 will attract M2, same with a force, same force minus G M1 M2 upon R square. Are you getting my point? Only the direction will be different because M2 is for attract current, मतलब वो इसको खींच रहा है। M1 M2 को खींच रहा है, मतलब वो आ रहा है यहाँ पे। ये वाला जो फोर्स है, इसमें दो टाइप के फोर्स मिलेंगे आपको। बोथ फोर्स विल बी सेम, ओनली द डायरेक्शन विल बी डिफरेंट। बोथ विल हैव सेम मैग्नीट्यूड, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम रहेगा, खाली डायरेक्शन डिफरेंट रहेगा। वो कैसे रहेगा, तो वहाँ यहाँ पे आपको हम दिखाएंगे। इसको अगर मैंने वेक्टर लिखा, वेक्टर बार लिखा, आपको पहले लिख देता हूँ F1, 2, this is on 1, किसको मिला है, मास 1 को मिला, किसने दिया है, बाय 2, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको एकदम, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, इट्स वेरी मच बेसिक फॉर योर इलेक्ट्रोस्टैटिक ऑल्सो, दिस इज वेरी ऑन 1 बाय 2, मतलब क्या, 1 को 2 ने अट्रैक्ट किया, दिस M2 is attracting M1. So this will be your F1, 2 vector. इसको वेक्टर डालें। वेक्टर में कैसे डालते हैं वो सब आपको मैं दिखाऊंगा। सेकेंड वाला है F2, 1.
that is on 2 by 1. F2 1 क्या आएगा? On 2 by 1. So every party in the universe affects every other particle with the force which is directly proportional to the product of two masses and inversely proportional to the square of the distance between them. Combined here, F proportional to m into r square. उसको अगर मैंने proportionality sign हटा दिया, then I get F is equal to minus g m1 into upon r square. और उसमें F 1 2 का मतलब क्या होगा? On 1 by 2. F 2 का मतलब होगा on 2 by 2. मतलब 1 को 2 ने अटैक किया तो वो फोर्स क्या रहेगा? F 1 2 मैग्नीट्यूड इतना ही रहेगा, डायरेक्शन ये. F 2 1 2 को 1 ने अटैक किया, अगेन मैग्नीट्यूड यही रहेगा लेकिन डायरेक्शन ये. आर यू गेटिंग? सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट aspect. This is called as a Newton's law of gravitation. Now, अभी vector form देखते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे लिखा है vector. तो in vector form, what we can write? We can write vector f is equal to minus g m1 m2 upon r square into r cap. तो ये क्या बन जाता है? ये r cap जो होता है, r cap को बोलते हैं यूनिट वेक्टर इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स. इसको क्या बोलते हैं? यूनिट वेक्टर इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स. तो यूनिट वेक्टर क्या है? कौन सा यूनिट वेक्टर? अगर मैंने a cap लिखा तो कैसे लिखते हैं? डेफिनेशन वेरी इंपॉर्टेंट. वेक्टर ए अपॉन मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए. तो गिवन वेक्टर अपॉन इट्स मैग्नीट्यूड या था यूनिट वेक्टर. अगर आपको यूनिट वेक्टर सीखना है, आपने वेक्टर्स में पिछले साल सीखा होगा, लेकिन वंस अगेन आपको दिखाता है गिवन वेक्टर अपॉन इट्स मैग्नीट्यूड, इसको बोलते हैं यूनिट वेक्टर. तो अगर इसको मैंने इसके फॉर्मेट में लिखा तो क्या होता है बेटा? वेक्टर आर अपॉन मैग्नीट्यूड ऑफ आर, वेक्टर आर अपॉन मैग्नीट्यूड ऑफ आर. तो इसको ही हम ऐसे लिख सकते हैं. ठीक से आराम से देखो, एफ इज इक्वल टू माइनस जी एम वन एम टू अपॉन, ये वेक्टर आर आएगा, इसके नीचे ये मैग्नीट्यूड ऑफ आर आएगा और ये आर स्क्वायर और ये मैग्नीट्यूड आर, मतलब ये दोनों बन जाएगा अपना आर क्यूब बन जाएगा. यहाँ पर वेक्टर आर अपॉन, मतलब यहाँ पे ए है लेकिन यहाँ पे यूज करेंगे आर. वेक्टर आर अपॉन इट्स मैग्नीट्यूड, जो मैग्नीट्यूड ऑफ आर है उसको हमने आर स्क्वायर के साथ दिया, तो वो आर स्क्वायर और वो आर, ये बन गया आर क्यूब और ये रह गया अपना आर. सो दिस इज कॉल्ड एज द वेक्टर फॉर्म ऑफ न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन. सो बेटा यू मे पॉज द वीडियो, आई विल गो असाइड, यू मे पॉज द वीडियो आफ्टर दैट and you may note down and once again we will come for the next point. Okay beta, so now we will actually see what is the Newton's law of gravitation in vector form. कैसे करते हैं उसको, कैसे लिखते हैं वो फोर्स क्या है, ये सब चीजों का हम स्टडी करते हैं. We will try to study all these things. Okay, so just wait for a while and we will try to do that calculation everything. तो अभी हमने जस्ट लिखा वेक्टर फॉर्म ऑफ न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन. तो यहाँ पे वो वेक्टर फॉर्म फोर्स के लिए लिख देते हैं. तो क्या करते हैं, पहले मेरे को एक आई हैव टू मेक वन कोऑर्डिनेट सिस्टम, दिस इज एक्स एंड दिस इज वाई. तो क्या क्या मैंने, आई हैव टेकन वन कोऑर्डिनेट सिस्टम इन विच दिस इज एक्स एंड दिस इज वाई. I have taken two masses. ये है अपना मास वन, एम वन दिख रहा है, यस, और ये है अपना मास टू, इसको लिखता हूं मैं एम टू.
दिस इज द डिस्टेंस बिटवीन एम वन एंड एम। इसको थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ। दिस इज डिस्टेंस बिटवीन एम वन एंड एम टू। तो एम वन को विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन उसका पोजिशन वेक्टर होगा। दिस इज कॉल्ड एज पोजिशन वेक्टर ऑफ मास वन एंड दिस इज कॉल्ड एज पोजिशन वेक्टर ऑफ मास टू। दिस इज द पोजिशन वेक्टर ऑफ मास वन, दिस इज द पोजिशन वेक्टर ऑफ मास टू। तभी क्या करते हैं बेटा, इसको बोलते हैं आर वन वेक्टर आर वन, इसको बोलते हैं आर टू वेक्टर आर टू। तो आपको दिखने के लिए ये डायग्राम शायद, हाँ यस इट इज लुकिंग नो प्रॉब्लम। ओके सो यहां पे लिख सकते हैं आर वन इज द पोजिशन वेक्टर ऑफ एम वन। आर वन को क्या लिखेंगे हम, पोजिशन वेक्टर ऑफ एम वन। आर टू को लिखते हैं पोजिशन वेक्टर ऑफ एम टू। आर वन इज द पोजिशन वेक्टर ऑफ एम वन, आर टू इज द पोजिशन वेक्टर ऑफ एम टू। तो यहां पे पहले आपको दिखाते हैं हम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसे रहेगा। ऑफ कोर्स एम वन इज गेटिंग अट्रैक्टेड बाय एम टू, एम वन को कौन अट्रैक्ट कर रहा है एम टू, और एम टू को कौन अट्रैक्ट कर रहा है एम वन। तो एम वन को अट्रैक्ट एम टू कर रहा है, मतलब ये ऐसे है एम वन को एम टू अट्रैक्ट, मतलब अट्रैक्शन फोर्स। तो ये क्या बन जाएगा एफ वन टू, और एम टू को कौन अट्रैक्ट कर रहा है एम वन, तो ये मेरा क्या बन जाएगा एफ टू वन। करेक्ट, सो एफ वन टू ये मेरा क्या बन जाएगा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑन वन बाय टू, और एफ टू वन क्या बन जाएगा बेटा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑन टू बाय वन। ये बन गया फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑन वन बाय टू, ये बन गया फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑन टू बाय वन। ओके इफ यू डू हैव एनी क्वेरी यू मे आस्क मी पर्सनली और एट द टाइम ऑफ गूगल मीट आल्सो यू मे स्पीक विद, देयर इज नो प्रॉब्लम। तो यहां पे अगर हमें डायरेक्ट से निकालना है तो हमें क्या निकलता, एफ निकालता हमने ऐसा, यहां पे लिख देता हूं एफ इज इक्वल टू माइनस जी एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वायर, ये मैग्नीट्यूड हो गया। तो मैंने डिरेक्शन में कैसे लिखा एफ इज इक्वल माइनस जे एम वन एम टू इंटू आर अपॉन आर क्यू। तो अपॉन आर स्क्वायर एक्चुअली है, इफ यू आर टेकिंग वेक्टर आर ओवर हियर देन आई थिंक दिख रहा है, एक मिनट ओ वेट आई विल राइट इट वंस अगेन सो दैट यू विल बी एबल टू गेट दैट। F is equal to minus G M1 M2 upon R square। ये क्या बोलेंगे, ये मैग्नीट्यूड है, ये क्या बोलेंगे, ये बोलेंगे मैग्नीट्यूड। देखो तीन फॉर्मूला लिख सकता हूं, उनका मीनिंग सेम है। इसको क्या बोलेंगे आप, ये बोलेंगे इसको मैग्नीट्यूड, इसको लिखता हूं मैं मैग्नीट्यूड, ये मैग्नीट्यूड। पर अगर डिरेक्शन लिखना है, डिरेक्शन सो मैग्नीट्यूड एंड डिरेक्शन, मैग्नीट्यूड एंड डिरेक्शन अगर ये दोनों को लिखना है, देखिए मैग्नीट्यूड एंड डिरेक्शन तो कैसे लिखेंगे, एफ इज इक्वल टू माइनस जी एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वायर इंटू आर कैप। क्या लिखेगा F is equal to minus G M1 M2 upon R square into R cap। R cap क्या बन जाएगा, यूनिट वेक्टर इन द डिरेक्शन ऑफ R, यूनिट वेक्टर इन द डिरेक्शन ऑफ फोर्स, सॉरी नॉट R। सो उसको निकाल लेते हैं, तो क्या बनेगा F is equal to minus G M1 M2 upon R square into R upon magnitude of R।
तो ये लिमिट टर्म आर हो गया आर स्क्वायर, ये बन जाएगा आर क्यूब। और हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं एफ इज इक्वल टू माइनस जी एम वन एम टू अपॉन आर क्यूब इन टू आर। सो इफ यू हैव टू कीप इन माइंड, केवल लक्षण है जब तुम्हें आर कैप लीला तर इथे आर स्क्वेअर राहणार, आणि जर तुम्ही वेक्टर आर लिहिला तर इथे लिहिताना आर क्यूब राहणार। मॅग्निट्यूड काय आहे त्याची, मायनस जी एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वेअर। फर्स्ट ऑफ ऑल मॅग्निट्यूड डिरेक्शन व्हॉट यू विल लुक, मायनस जी एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वेअर इन टू आर कॅप, आर कॅप किती होतो इथं आर स्क्वेअर असणार। बट इफ यू स्प्लिट दॅट आर कॅप एज आर अपॉन मॅग्निट्यूड ऑफ आर, देन काय होणार, F is equal to minus G M1 M2 upon R cube into vector R. This you have to keep in mind. How this comes, that we will see now. How this comes, that we will see. Now we can write two forces. Konsa konsa beta? On 1 by 2, on 2 by 1. To iske liye, kaise likhte hain? That we will see. Okay. First of all, we will use this one. We will use this one. Okay. Getting my point? Or this also you can dono bhi likh ke dikha. F 1 2. F 1 2 on 1 by 2. So F 1 2 kaise likhega beta? Minus G M1 M2 upon R square into R cap. लेकिन अभी इसको ये डिरेक्शन होगा ना उसका, क्योंकि मैंने यहां पे तो मैंने फोर्स एज अ मैग्नेट डिरेक्शन लिखा है, तो ये R square और ये R, इसको इसका डिरेक्शन होगा, इसको नीचे तो मैग्नेट ले रहे हैं लेकिन दिस विल हैव इट्स ओन डिरेक्शन। ओके, तो वो डायरेक्शन कैसे बता करते हैं वो आपको यहां पे दिखा। सो बेटा देखो, इसी डायग्राम को फिर से यहां पर बनाते हैं। ये हो गया आर वन, ये हो गया आर टू, तो ये वेक्टर ऐसे बन गया, ये वेक्टर ऐसे बन गया। देखो ठीक से, आपको अभी वेक्टर्स का फिर से थोड़ा सा ख्याल करना पड़ेगा। ट्रायंगल लॉ कहता है व्हेन द टू वेक्टर्स आर गिवन इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन इन द साइक्लिक ऑर्डर देन द थर्ड वेक्टर गिव्स द रिजल्टेंट ऑफ दैट। तो यहां पे ये नंबर वन और ये नंबर टू, ये दो है और इनका आपको इनका साइक्लिक ऑर्डर कैसा है, ऐसे चल रहा है, और ये अपोजिट ऑफ द साइक्लिक ऑर्डर, मतलब एक्चुअली ऐसे जाना चाहिए उसके अपोजिट, मतलब ये आपका वेक्टर वन हुआ, ये आपका वेक्टर टू हुआ, तो ये आएगा उसका अपोजिट ऑफ द साइक्लिक ऑर्डर वेक्टर थ्री, मतलब उसको रिजल्ट बोलते हैं, बराबर। तो यहाँ पे आर वन लिख रहा है, यहाँ पे बॉडी वन है और यहाँ पे बॉडी टू है, यहाँ पे मैं वन लिखता हूँ, यहाँ पे टू लिखता हूँ, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, कहाँ से कहाँ जाए, वन टू टू, तो इसको लिखेंगे आर वन। तो लिखने के लिए मैं कैसे लिख सकता हूँ, R1 sorry R1 plus R12 is equal to R2, A plus B is equal to C, ये साइक्लिक ऑर्डर है R1 plus R2 is equal to R2 नहीं, क्योंकि ये यहाँ पे जाने लिया ऐसा नहीं, एक साइक्लिक ऑर्डर में जाना चाहिए, ये ऐसे लिया बाद में ये ऐसे लिया, तो एक्चुअली साइक्लिक ऑर्डर कैसे कम होता है, यहाँ से यहाँ। तो हमारा रूल क्या बताते हैं कि द टू वेक्टर्स आर अरेंज्ड इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन इन द साइक्लिक ऑर्डर, देन द थर्ड वेक्टर रिप्रेजेंट्स द रिजल्टेंट व्हिच इज इन द अपोजिट ऑफ द साइक्लिक ऑर्डर, सी अपोजिट ऑफ द साइक्लिक ऑर्डर है, तो यहां पे आर वन प्लस आर वन टू इज इक्वल टू आर टू, तो आर वन टू में क्या लिख सकता हूं, आर वन टू लिख सकता हूं आर टू माइनस आर। तो अगर मैंने यहां से यहां गया, सो इफ आई एम गोइंग फ्रॉम 1 टू 2, इफ आई एम गोइंग फ्रॉम 1 टू 2 देन आई विल राइट आर 1, सपोज इफ आई एम गोइंग फ्रॉम 2 टू 1
2-1। तो यहाँ पे लिखने के लिए मैं क्या करता हूँ, आपको थोड़ा सा गैप देता हूँ, पॉज करो और इसको नोट डाउन करके लो, बाद में आगे चलो। हो गया बेटा, ओके अभी लिखते हैं। तो ये आपने सीखा R1 R2 R1। अगर मैंने इसको उल्टा लिखा मतलब बाकी कुछ नहीं है, ये जो वेक्टर है और ये मैं क्यों कर रहा हूँ ये आपको पता चले, ये अगर आपने समझ लिया इसको भी हटा रहा। नाउ इनको दोनों को वैसे ही रख दो, खाली इसको उल्टा कर, मतलब क्या, अभी इसको अगर मैंने 2 से 1 कर दिया, देखो मजा क्या है, इफ आई विल टेक इट फ्रॉम 2 to 1 then now it will go from R2, then this vector cyclic order will be this and this will be the opposite of cyclic order, matlab ye pehla vector plus ye dusra vector is equal to ye resultant, so yahan pe kya likh sakta hu main, R2 plus R21 is equal to R1, to R21 kya ban jayega, R21 ban jayega apna R1 minus R2, समझ गए, R1 क्या बन जाएगा, R1 minus R2। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं आपको सीखना, मतलब F12 लिया तो फोर्स ऑफ एट्रैक्शन ऑन 1/2, F21 लिया फोर्स ऑफ एट्रैक्शन ऑन 2/1, इनका डिरेक्शन कैसे होगा, ऑन 1/2 अट्रैक्टिव तो यहाँ पे चलेगा, ऑन 2/1 अट्रैक्टिव यहाँ पे चलेगा। तो यहाँ पे अगर आपको डायग्रामेटिकली दिखाना है तो F12 के लिए पहले मैं लिख के लेता हूँ और आपको डायग्राम दिखाता हूँ। तो F12 के लिए क्या चलेगा बेटा, F12 इज इक्वल टू -gM1m2 अपॉन R, अभी 1 से 2 तक जा रहा है R12 और यहाँ पे R12 क्या है, तो जहां जहां पे आपका R होगा वहां लिखोगे आप R12 नहीं तो R21। अगर F12 लिखा तो R भी 1/2 लिखेगा, लेकिन डिफरेंस क्या है, F12 इज ऑन 1/2 लेकिन R12 आपने निकाला था अभी, तो ये भी लिखा था आपको, ये भी लिखा था, ये क्या चलेगा, ये आप इसको नोट डाउन पूरा करके लो, तो R12 कैसे आता है, R12 भी R2 minus R1 from 1 to 2, इसको बोलते from 1 to 2, ये कैसे आएगा, इसका मैं डायग्राम मैंने निकाल के दिखा था आपको, ये R1 हुआ, ये R2 हुआ, ये R1 इसको 1 बोलो इसको 2 बोलो, ये R1 2, ये क्या कैसे निकाल इसको मैंने, R1 plus R12 is equal to R2, therefore R12 is equal to R2 minus R1. Similarly, you can do it for R21. तो R21 कैसे चलेगा बेटा? या इसको मैं हटा देता हूँ। R21 कैसे चलेगा? R21 आपका बनेगा, या मैं लिख देता हूँ। आप भी अपनी कॉपी में वन बाय वन नोट डाउन करते जाओ। R21 देखिएगा आपका। तो F21 will be -gM1m2 upon R21 square into R21 क्या? अगर उसको आपको रिप्लेस करना है तो R वेक्टर से रिप्लेस करते हैं, नीचे आपको क्यों लिखना पड़ेगा, दिस इज द थिंग, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, तो ये R21 क्या हो जाएगा, ये भी ऐसे आपको डायग्राम निकाल के दिखा दूं, यहाँ पे R1 दिख रहा है, यस, यहाँ पे R2, तो इसको बोलता हूँ मैं R2, ओके। R21, तो ये R21 जो है वो कैसे लिख सकता हूं मैं, R2 plus R21 इज इक्वल टू R1, तो R2 plus R21 इज इक्वल टू R1, R21 बेटा अपना क्या बन जाएगा, R1 minus R2। सो दिस इज द फोर्स इन, दिस इज द फोर्स इन वे।
vector form. For the Newton's law of gravitation, the force which we want in the vector form is this. Okay, so let us recall that. I will give you enough time to note down this in your notebook. Then we will take the revision. Okay, so that was about the Newton's law of gravitation. Every particle in the universe attracts every other particle with a force which is directly proportional to the product of the two masses and inversely proportional to the square of the distance between them. तो फिर से एक बार मैं आपको एक छोटा डायग्राम निकाल के ये सब फॉर्मूला इकट्ठा करके दिखाता हूँ. बाकी उसमें कुछ नहीं, जस्ट आपको समझने के लिए आप उसको कर सकते हैं. तो देखो, ठीक से देखो, यहाँ पे अपना है बॉडी M1, यहाँ पे है M2, ये R, बराबर. ओके, तो F12 किससे आएगा? F12 माइनस जी एम वन एम टू अपॉन आर वन टू स्क्वायर इंटू आर वन टू कैप. कैप वेक्टर यूनिट वेक्टर में अगर लिखना है तो ऐसे. अगर यूनिट वेक्टर में नहीं लिखना है, लेट मी चेक, इट इज या इट इज विजिबल. अगर यूनिट वेक्टर में नहीं लिखना है तो आप लिख सकते हो एफ वन टू डायरेक्टली माइनस जी एम वन एम टू अपॉन आर वन टू क्यूब इंटू आर वन टू वेक्टर. दिस इज द थिंग. ओके, तो ये बन गया आपका एफ वन टू. तो अभी ये आर वन टू आर टू कैसे लिखोगे आपको मालूम है अभी? वेल एफ वन टू ऑन वन बाय टू. तो एफ वन टू कैसे आएगा? ऐसे आएगा. क्या आएगा? एफ वन टू. और आर वन टू इधर क्या आएगा? क्या आएगा आपका आर वन टू उसी डिरेक्शन में ऑन वन बाय टू. एंड आर वन टू फ्रॉम वन टू टू. लेकिन आर वन टू का मीनिंग क्या हो जाएगा? अभी मैंने बताया आर वन टू विल बी आर वन माइनस. Similarly, you can go for F21. Similarly, you can go for F21. From 2 to 1, on to by 1. क्योंकि ये attractive ही है, तो ये simple चलता है. आपके electrostatic में, मतलब after this topic, once you study electrostatic, उसमें दोनों भी आता है, attractive as well as repulsive. तो अगर वो repulsive उसमें होगा, तो उसमें R12 और R21 दोनों भी आ सकते हैं. अगर अट्रैक्टिव है तो R12 आएगा और रिपल्सिव है, इसको रिपेल किया तो उधर जाएगा, तो F12 आएगा. लेकिन R क्या आएगा? 2 आएगा उधर रिपल्सिव. इधर तो कुछ प्रॉब्लम है, F12 है तो R भी आपका 1 2 आएगा. इफ F21 इज देयर देन R विल आल्सो R21. देयर इज नो प्रॉब्लम. आर गेटिंग माय पॉइंट? तो आई होप यू हैव अंडरस्टूड what is actually the Newton's law of gravitation. I know that in your 9th class you would have studied that everything, but nothing like this in the vector form and all. So this is the Newton's law of gravitation. Now we will move towards some properties, important properties of force of gravitation. Then we will go for a g ka actual meaning kya hai, usko kya bolte hain uske liye. Properties of gravitational force. तो properties of gravitational force में पहली property आती है always attractive. ये important सब जगह पर है, ये कभी भी repulsive नहीं होता. It is always attract, repulsive नहीं, खाली attract करती है तेरे को. ये पहली प्रॉब्लम.
Second, acts along. कहाँ पे act होता है? Act मतलब acting, force acting between two bodies. Acts along the line joining centers of two muscles. जो दो मास है, अगर मैंने बड़े बड़े लिए, फॉर एग्जाम्पल मैंने अर्थ लिया और ये मून लिया, तो ये फोर्स कहाँ लगेगा? अर्थ का सेंटर और मून का सेंटर अगर मैंने कनेक्ट किया तो इस लाइन के अलॉन्ग वो फोर्स है अर्थ और मून के बीच। अगर ये दूसरा कौन सा फोर्स है यहाँ पे, तो ये फोर्स कैसे रहेगा? अलॉन्ग दिस लाइन। अगर यहाँ पे दूसरा कौन सा है बॉडी, तो ये भी फोर्स कैसे रहेगा? अलॉन्ग दिस लाइन। So it always acts along the line joining the center of two muscles. Okay. अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो वीडियो को पॉज करो, रिवाइंड करो, फिर से देखो। ये फैसिलिटी अच्छा है, ऑनलाइन क्या एक अच्छी बात है कि ऑनलाइन में आप बार बार देख सकते हो। मैं क्या बोला, 100 बार भी आप देख सकते हो। फिजिकली आई कैन नॉट स्पीक 100 times। सो आपके पास कुछ निगेटिव पॉइंट है, कुछ पॉजिटिव भी पॉइंट है, तो ये ऑनलाइन का एक पॉजिटिव पॉइंट है, सर का लेक्चर फॉर एवर आपके पास रहेगा। ऑफ कोर्स इफ यू लाइक इट, अदरवाइज नो प्रॉब्लम, बट इफ यू आर लाइकिंग इट देन इट विल बी फॉर एवर विथ यू। यू कैन डाउनलोड दैट, यू कैन कीप ऑन योर मोबाइल, कीप ऑन योर PC, मेनी टाइम्स यू कैन वॉच दैट विदाउट इंटरनेट ऑल्सो। इफ यू डाउनलोड दैट YouTube डाउनलोडर, देन यू कैन वॉच इट इनफाइनाइट टाइम्स। समझ गए बेटा? Acts along the line joining the centers of two muscles. Third में आएगा आपका, it is called as inverse square force. Is force obeys inverse square law. तो बेटा इसका मीनिंग क्या है? फोर्स ओवर इनवर्स स्क्वायर लॉ, मतलब इनवर्स स्क्वायर मतलब क्या? एफ इज इनवर्स प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस। ये जो है, एफ इज इनवर्स प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस, इसको बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। किसी भी एक कौन सा भी एक है, ए है, इफ इट इज इनवर्स प्रोपोर्शनल टू बी स्क्वायर, दैट लॉ इज कॉल्ड इनवर्स स्क्वायर लॉ। तो फोर्स ओबे करता है इनवर्स स्क्वायर लॉ, इट मीन दैट एफ इज इनवर्स प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर। ओके, और इसको बोलते हैं सेंट्रल प्रॉपर्टी। इसको क्या बोलते हैं? सेंट्रल प्रॉपर्टी। ऑलवेज एक्ट्स अलोंग द लाइन जॉइनिंग द टू मसल्स। दीज आर द इंपॉर्टेंट थ्री प्रॉपर्टीज, ऑलवेज अट्रैक्टिव, नेवर रिपल्सिव। सेकंड, इट इज अ सेंट्रल फोर्स इन द नेचर, मीन्स इट्स एक्ट्स अलोंग द लाइन जॉइनिंग द सेंटर ऑफ द टू मसल्स। नंबर थ्री, इट ओबेज इनवर्स स्क्वायर लॉ, मीन्स वॉट? It is inversely proportional to square of the distance. So this you note down with you. Next point we will go for explanation about G. Okay. So I hope you have understood that. I will give you time. Pause the video and note down. Okay, madam. अभी जाते हैं G का discussion करने के लिए। अभी जाते हैं G का डिस्कशन करने के लिए, और उसके बाद में एक दो प्रॉब्लम हम वी विल ट्राई टू सॉल्व इफ द टाइम विल परमिट मी टुडे ओनली आई विल सॉल्व द प्रॉब्लम सो दैट वी विल गेट द आईडिया। तो इसमें क्या क्या करना है आपको? F इज इक्वल टू माइनस जी एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वायर। अभी मैग्नीट्यूड देखते हैं, बाकी कुछ नहीं। तो अभी जी मतलब क्या? कॉन्स्टेंट ऑफ ग्रेविटेशन। जी को क्या बोलते हैं? कॉन्स्टेंट ऑफ ग्रेविटेशन। जी का वैल्यू कितना है? जी का वैल्यू आता है 6.67 × 10⁻¹⁻ यूनिट क्या आएगा? जी को निकाला करके कैसे लिख सकता हूं? जी इज इक्वल टू एफ आर स्क्वायर अपॉन एम वन एम टू। देखो बेटा, एफ इंटू आर स्क्वायर अपॉन एम वन एम टू,
एफ किसका है, एफ है न्यूटन में, आर स्क्वायर मतलब मीटर स्क्वायर अपॉन के जी, के जी के जी स्क्वायर, तो ये यूनिट बन जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर। दिस इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स इन फिजिक्स, इसका इंपॉर्टेंस बहुत है इन योर मेनी एग्जाम्स। देर आर मेनी सिंपल सिंपल प्रॉब्लम्स, दे लुक सिंपल बट दे मे नॉट बी सिंपल, दे आर बेस्ट ऑन दिस कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट ऑफ ग्रेविटेशन। इसका वैल्यू कितना है, जी का 6.67 इंटू 10^-11। इसका यूनिट क्या है, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर, तो ऐसा यूनिट न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी। डायमेंशन क्या है जी का, वो भी लिखते हैं डायमेंशन, तो देखो न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर, न्यूटन मतलब डायमेंशन कितना गया, एम वन की किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर, एल वन पी, इसका कितना गया एल टू, और इसका कितना गया एम टू। ओके, तो इसको अगर मैंने इकट्ठा किया तो ठीक से आपको निकाल के देता हूँ। ये नोबडी आस्क डायरेक्टली टू कैलकुलेट दिस, इट इज एक्सपेक्टेड दैट यू विल कीप इन माइंड। तो ये वैल्यू कैसे आता है, तो दिखाता हूँ आपको, यहाँ पे इनकी कन्वर्ट करवा के दिखाता हूँ आपको। यू नोट डाउन यू नोट, जी कैसे बनेगा, जी का फॉर्मूला न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी, तो न्यूटन मतलब क्या आएगा, एम वन एल वन टी माइनस टू, मीटर स्क्वायर मतलब एल टू आएगा डिवाइडेड बाय के जी स्क्वायर, के जी स्क्वायर कितना आएगा आपका एम टू आएगा। इसको इकट्ठा करो तो क्या हो जाएगा, ये एम वन और ये एम टू ऊपर जाके माइनस टू, वन माइनस टू मतलब ये बनेगा एम माइनस टू, एल वन ये एम टू मतलब ये डायरेक्ट हो जाएगा एल थ्री, टी को कुछ नहीं है टी माइनस टू, तो इसका डायमेंशन कितना आता है एम माइनस वन एल थ्री टी माइनस टू। दिस इज द डायमेंशन ऑफ यूनिवर्सल कॉन्स्टेंट जी। आर यू गेटिंग माय पॉइंट, सो दैट वॉज ऑल अबाउट द न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, द मैग्नीट्यूड एंड डिरेक्शन ऑफ द फोर्स। इसको ठीक से याद में रखो क्योंकि इसके बाद इलेक्ट्रोस्टैटिक में आपको जो कूलम्स लॉ है, इन द कूलम्स लॉ आपको उसका पूरा यूज होगा एकदम, तो इसको ठीक से पढ़ो, ठीक से इसका स्टडी करो, लेक्चर तीन तीन चार चार बार देखो चाहिए तो, नो प्रॉब्लम। इफ़ यू हैव एनी डाउट एनी ट्रबल एनी क्वेरी यू मे आस्क मी ऑन माई व्हाट्सएप नंबर, देर इज नो प्रॉब्लम, एट द टाइम ऑफ गूगल मीट ऑल्सो यू मे आस्क मी, लेकिन उसके लिए आपका वीडियो देखना पूरा देखना जरूरी है। ऐसा नहीं है कि सुबह को चालू हो गया वीडियो तो मैंने शाम को देखा, मेरे पास अच्छा इंटरनेट था सब था लेकिन मैं सोता रह गया उठा नहीं सुबह को, ऐसा नहीं, दिस इज द थिंग। एक मला प्रॉमिस पाहिजे तुमच्याकडनं दैट इफ योर लेक्चर स्टार्ट्स सपोज एट 7:30 और 8 मॉर्निंग देन यू मस्ट बी रेडी फ्रॉम 6 o'clock, एवरीथिंग यू मेक इट रेडी। हाँ, अगर इधर उधर का कुछ नेटवर्क का वगैरह इशू आता है वो अलग सी बात है, आपकी बाजू से या हमारी बाजू से, दैट इज़ अ डिफरेंट मैटर दोनों के लिए, लेकिन दोनों के पास कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर ठीक से आ रहा है लेक्चर, देन इट इज़ एक्सपेक्टेड दैट यू विल ऑल्सो वॉच इट ऑन टाइम। उसी दौरान आपका नोट्स कंप्लीट करने का यू हैव टू कीप इन माइंड द आई एम इन स्कूल, जो आपका रूम वगैरह है उसको स्कूल जैसा ही एक माहौल बनाओ उधर। आई नो दैट नोबडी विल बी देयर विद यू बट स्टिल आई विल बी देयर विद यू एट द टाइम ऑफ लेक्चर और अदर टीचर्स विल बी देयर विद यू। ओके, तो ऐसे उसको माहौल बना के पढ़ो, ठीक से पढ़ो, आराम से पढ़ो। और भी कुछ आपको उसमें रीड कर रहे हैं तो बुक्स में से भी रीड कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। सो दैट वॉज अबाउट द कॉन्स्टेंट ऑफ ग्रेविटेशन। नाउ वी विल गो फॉर किस टाइप के प्रॉब्लम इसके ऊपर आ सकते हैं, तो एक दो प्रॉब्लम दो तीन प्रॉब्लम में आपको ले, तो यहाँ पे ये फोर्स है मतलब वेक्टर क्वांटिटी है, तो हमने पिछले टाइम सुपर पोजिशन प्रिंसिपल सीखा, सुपर पोजिशन प्रिंसिपल में
हमने सीखा था कि F ने टोटल फोर्स विद द एडिशन ऑफ ऑल फोर्सेस F1 प्लस F2 प्लस F3 एंड सो जितने फोर्स हैं, सपोज मैंने यहां पे लिखा ये F1 ये F2 और नीचे F3, तो अगर सुपरपोजिशन प्रिंसिपल लगता है तो आप तीनों का भी एडिशन करो एंड एडिशन के वेक्टर एडिशन है नॉट स्केलर एडिशन, वेक्टर एडिशन के बाद जो आएगा वो आपका फोर्स है। गॉट माय पॉइंट? सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी ट्राई टू सॉल्व सम सिंपल प्रॉब्लम। ओके, प्रॉब्लम वन, वन के जी, सब वन के जी, वन के जी, वन के जी। नाउ ये डिस्टेंस है 2 मीटर, 2 मीटर, 2। तो आप मेरे को पूछ सकते हो सर मैसिव बॉडीज है तो आप ये डिस्टेंस कम क्यों लेते हो, ऐसा क्यों बॉडी भी एक एक के जी के लिए, आपको समझ नहीं। इसको ए बोलता हूं, इसको बी बोलता हूं, इसको सी बोलता हूं। कैलकुलेट रिजल्टेंट फोर्स एक्टिंग ऑन सी सी सी। कैलकुलेट द रिजल्टेंट फोर्स एक्टिंग ऑन सी, सी के ऊपर कितना फोर्स एक्ट कर रहा है वो देखिए। ओके, तो भी देखिए ठीक से, देखिए ये ए है, बी है, सी। अपने को किसके ऊपर निकालना है? सी के ऊपर। तो कैसे आएगा? सी है, अभी जिसके ऊपर निकालना है उसको बाजू में रखो, बाय द बॉडी नहीं देखना है, खाली देखना है ऑन द बॉडी। तो सी किसको अट्रैक्ट कर रहा है, किसको रिपेल कर रहा है? आई डोंट केयर अबाउट दैट, आई डोंट वरी अबाउट दैट। लेकिन सी को कौन अट्रैक्ट कर रहा है, दैट इज इंपॉर्टेंट। तो अभी सी को कौन कर रहा है? बी अट्रैक्ट कर रहा है। तो ये बन गया एफ ऑन सी बाय बी, ये दूसरा बन गया एफ ऑन सी बाय ए। तो हमारे यहां पे वी विल गेट टू फोर्सेस, पहले पहले वाला फोर्स क्या मिलेगा? एफ ऑन सी बाय बी, ये इस डायरेक्शन में आएगा, ये एफ ऑन सी बाय ए। तो ये डायरेक्शन ये ऐसा मेरा फोर्स बन गया, ये ऐसा बन गया एफ सी बी, ये बन गया एफ सी ए। और ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है 2 2 2, तो आई नो दैट इट विल बी 60 डिग्री। इक्विलेटरल ट्रायंगल का एंगल 60 डिग्री आता है, तो भी रिजल्टेंट कुछ नहीं है। तो एफ ने कैसे आएगा? एफ सी ए वेट करा प्लस एफ सी बी। बट आई नो दैट अगर ये तीनों भी सेम है, 1 kg, 1 kg, 1 kg, ये डिस्टेंस भी सेम है, तो क्या मैं इसे बोल सकता हूं कि जितना फोर्स बी ने सी को दिया है अट्रैक्शन का, उतना ही फोर्स ए ने सी को दिया है एट्रैक्शन का, क्योंकि दोनों में से डिस्टेंस सेम है, दोनों का मासेस सेम है। तो ऑल्सो एफ सी ए इज इक्वल टू एफ सी बी मैग्नीट्यूड, तो आपको मालूम है वो कितना आएगा, मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू से एफ। तो एफ कितना निकलेंगे? जी माइनस एक्चुअली एट्रैक्टिव फोर्स लिखने के लिए होता है, अभी आपने नहीं लिखा तो चले जी m1 1 m2 1 अपॉन आर स्क्वायर 2 का स्क्वायर 4, तो ये आएगा जी बाय 4 बन गया। तो ये कैसे बन जाएगा? एफ सी ए और एफ सी बी दोनों का वैल्यू कितना है? एफ, मैग्नीट्यूड एफ है। तो इसको अगर मैंने दोनों को भी ये किया, तो अगर दो सेम है तो हमने वेक्टर में रूल किया था, अगर मैंने इसको
किया, ऐसे किया, ऐसे किया, तो मेरा रिजल्ट कहाँ है? करेक्ट, ओके। इतना भी करने का जरूरत नहीं है, इसको डायरेक्टली ये 30, ये 30, तो डायरेक्टली एफ से भी इसको यहाँ किसका है, एफ से यहाँ किसका, तो भी हो सकता है। नहीं तो डायरेक्टली फ्रैंकल लॉ यूज करके लिख सकते हो, कैसे, एफ वन प्लस एफ टू, मतलब एफ स्क्वायर एफ सी ए स्क्वायर ना, एफ सी ए स्क्वायर प्लस एफ सी बी स्क्वायर प्लस टू एफ सी ए एफ सी बी कॉस 60, कॉस 60, तो कितना होगा, एफ सी ए स्क्वायर मतलब एफ स्क्वायर प्लस ये भी एफ स्क्वायर प्लस टू एफ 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 स्क्वायर कॉस 60, ओके। इसको किया तो मैंने बोल सकता हूँ टू एफ स्क्वायर प्लस टू एफ स्क्वायर कॉस 60, इसको आराम से देखो बात, एफ स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर कॉस 60, तो कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा टू एफ स्क्वायर इंटू वन प्लस कॉस 60, और ऑफ कोर्स इसका रूट भी आएगा सॉरी। तो कुछ प्रॉब्लम नहीं, इसको आप लिख सकते हो, इसको आगे लिख सकते हो, नहीं तो एक सिंपल बता पाऊँ, अगर दोनों भी सेम है तो इसका आधा है ना 30, इसका 30, तो इसको लिखो एफ सी बी कॉस 30, इसको लिखो एफ सी ए कॉस 30, मतलब एफ कॉस 30 प्लस एफ कॉस 30, तो ये आएगा एक्चुअली 2 एफ कॉस 30, एक्चुअली ये आता है 2 cos² θ/2, ओके। तो ये कैसे लिखते हैं दिखा दूँ, ओके। ये हो गया आपका, तो इसको इसके आगे लिख सकते एंड देन यू कैन कैलकुलेट द फोर्स, आई विल एक्सपेक्ट द आंसर फ्रॉम यू। सो दैट वॉज अबाउट ऑल द प्रॉब्लम, आई विल गो समवेयर असाइड, यू नोट डाउन दिस एंड देन आई विल गिव यू सम प्रॉब्लम फॉर प्रैक्टिस दैट विल डिस्कस एट द डाउट टाइम ऑफ डाउट सेशन, okay? I suppose that you have written that, okay? वैसे ही एक आपको प्रॉब्लम देता हूँ, आई विल रब दिस, एक प्रॉब्लम और देता हूँ उसको आप करके, अभी इसका कुछ नहीं है, इसमें वैल्यू डालने का है और f का वैल्यू हमने निकाला g/4, g का वैल्यू डाला तो आपको f का वैल्यू मिल सकता है, अगर f के टर्म में भी दिया तो भी चल सकता है। एक ऐसे ही प्रॉब्लम करते हैं, Homework 1, calculate force on B, इसको M 1 1 1 1 भी कर लेते हैं, A B C, और प्रॉब्लम क्या है, calculate F net on B, Homework 2 देता हूँ, ऐसे ही है लेकिन थोड़ा सा अलग है, यहां पे स्क्वायर है, सपोज दैट दिस इज स्क्वायर, A, B, C, D सब मासेस M M है और ये भी 1 1 1, कैलकुलेट F नेट ऑन B का, यहाँ नेट फोर्स कैसे निकालेंगे वो निकालेंगे। आई होप यू आर एबल टू गेट इट करेक्टली, तो यहाँ पे देखो कैसे होता है, यहाँ पे ए बी सी एफ नेट निकाला, एफ नेट निकालना मतलब एट बी निकालना है, तो ए बी को अट्रैक्ट करेगा, सी और सी ऑल्सो बी को अट्रैक्ट करेगा, ये दो फोर्स ऐसे मिलेगा आपको,
बीच में 60 डिग्री एंगल होगा क्योंकि इक्विलेटरल एंगल। यहाँ पे देखो डी को ए एंगल करेगा, डी को सी एंगल करेगा और ए डी को बी भी एंगल। ये स्क्वायर ए एंगल 90 रहेगा, तो ये जो बीच में डायगोनल निकालोगे तो ये 45 ये 45 आप कर सकते हो। ओके सो यू ट्राई टू डू दिस, इफ यू डू हैव एनी प्रॉब्लम देन ऑफ कोर्स आस्क मी विदाउट हेजिटेशन। एंड आई होप दैट जितना भी आज हमने स्टडी किया है, जितना सिखाया है, आपका जितना लर्निंग है, थोड़ा टाइम हमने डिसाइड किया है, आपको आपकी नोट्स वगैरह लिखने के लिए भी टाइम लगता है, तो एक घंटे से सवा घंटे तक, इन बिटवीन 1 hour and 1 hour 10 minutes or 15 minutes वी विल टीच यू, एंड रिमेनिंग 1/2 hour or 15 minutes वॉट एवर इट इज़ देयर फॉर योर राइटिंग ऑफ योर नोट्स। तो यहाँ पे हम अपना आज का लेक्चर रोकते हैं, थोड़ा इसके बाद में 2-5 मिनट इसका एक्सप्लेनेशन करूँगा, बाद में आप इसको सॉल्व नोट्स वगैरह कंप्लीट करो। इसमें क्या आएगा देखो, इसमें आपको लिंक देता हूँ, यह ऐसे आएगा, यह ऐसे आएगा, ओके इसको बोलेंगे एफ ऑन बी बाई सी, या एफ ऑन बी बाय ओके हो गए। इसके बीच में एंगल आएगा 60 और यहाँ पे कैसे आएगा 3 एंगल, एफ ऑन बी बाय ए या आएगा एफ ऑन बी बाय बी और ये आएगा एफ ऑन बी बाय सी, ये टोटल 90 और ये 45 है। ओके सो यू ट्राई ऑन योर ओन एंड ट्राई टू सॉल्व दैट, नोट डाउन दिस होमवर्क प्रॉब्लम, टुमारो आई विल आस्क यू अबाउट दैट। बीच बीच में लेक्चर अगर चालू है तो मैं आपको पूछ सकूँ। सो थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग द लेक्चर एंड आई होप दैट यू विल फाइंड इट वेरी इजी, एंड टुमारो वंस अगेन वी विल कम अप विद द नेक्स्ट पॉइंट्स एंड नेक्स्ट सेवरल प्रॉब्लम्स। टिल दैट स्टे होम, स्टे सेफ एंड स्टे ट्यून्ड विद फिजिक्स। थैंक यू, थैंक्स सो मच, बाय।